بسم الله الرحمن الرحيم عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ياخذ عني هؤلاء الكلمات فيعمل بهن او يعلم من يعمل بهن قلت انا يا رسول الله فاخذ بيدي فعد خمسا فقال اتق المحارم تكن اعبد الناس وارض بما قسم الله لك تكن اغنى الناس واحسن الى جارك تكن مؤمنا واحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما ولا تكسر الزهق فان كثره الزهق تميت القلب سامعین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس وقت میں نے آپ کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک غیر معمولی حدیث پڑھ کر سنائی ہے۔ اس حدیث کا ترجمہ سننے کے بعد ہمیں اس بات کا اچھی طرح اندازہ ہو سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کن غیر معمولی باتوں کا اس میں اظہار فرمایا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے بارے میں ارشاد فرمایا ہے اوتی تو جوامع الکلم، کہ مجھے بہت جامع کلام دیا گیا ہے، میں بہت مختصر بات کہتا ہوں لیکن اس میں معنی و مفہوم کا سمندر پوشیدہ ہوتا ہے۔ قرآن مجید کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات پر دنیا کا کوئی فرد بھی اگر غور و فکر کرے گا، تدبر کرے گا، تو اپنی زندگی کے لیے ایک غیر معمولی رہنمائی پائے گا، اور یہ رہنمائی کا معاملہ صرف دنیاوی زندگی کے لیے نہیں ہوگا بلکہ اخروی زندگی کی کامیابی کے لیے بھی ہوگا۔ یہی تو سب سے بڑا احسان ہوا مومنین پر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بارے میں قرآن مجید نے خود فرمایا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کہ مومنین پر سب سے بڑا احسان اللہ تبارک و تعالیٰ کا اگر ہے تو وہ یہ ہے کہ ان کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت فرمایا۔ وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات کو پڑھ پڑھ کے لوگوں کے سامنے سناتے ہیں اور لوگوں کا تزکیہ فرماتے ہیں، قلوب کا تزکیہ فرماتے ہیں، ان کے عمل کا تزکیہ فرماتے ہیں، ان کی زندگی کا تزکیہ فرماتے ہیں، کہ جس کا راست نتیجہ یہ ہوگا کہ جو لوگ آپ کی بات کو غور سے سنیں گے اور اپنی زندگی کے لیے اصول بنا لیں گے وہ دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے۔ دیکھیے حدیث ہے جس کا ترجمہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری یہ باتیں کون قبول کرے گا اور ان پر خود عمل کرے گا یا دوسرے ایسے لوگوں کو بتائے گا جو ان پر عمل کریں؟ میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور یہ پانچ باتیں بتائیں۔ نمبر ایک، محرمات سے بچو، سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ گے۔ نمبر دو، جتنی روزی اللہ نے تمہارے لیے مقدر کی ہے اس پر راضی ہو، سب سے زیادہ مالدار بن جاؤ گے۔ اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرو، مومن بن جاؤ گے۔ یہ تیسری بات تھی۔ چوتھی بات، آپ نے ارشاد فرمائی جو کچھ اپنے لیے پسند کرو وہی دوسروں کے لیے بھی پسند کرو، مسلم بن جاؤ گے۔ اور آخری بات آپ نے ارشاد فرمائی اس حدیث مبارک کے اندر، زیادہ نہ ہنسو اس لیے کہ زیادہ ہنسنے سے آدمی کا دل مردہ ہو جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں ایک اور بات ارشاد فرمائی، آپ نے فرمایا کہ بعثتُ معلماً، میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ لوگوں کو تعلیم دینا،
और उनकी जिंदगियों को सही रास्ते पर डाल देना, यह आपकी जिंदगी का फर्ज मनसबी था। और रात और दिन आप इसी काम के लिए घुले जा रहे थे, इसी काम के अंदर मसरूफ थे। शबो रोज आपका अगर कोई मशगला था, कोई काम था, कोई जिम्मेदारी थी, कोई फर्ज था, वो यही था कि इंसानियत का जो अंबोह है गुरोह, गुरोह है कसीर जो जहन्नुम की आग की तरफ जा रहा है अपनी फिक्री परागंदगियों की वजह से और अपनी अमली परागंदगियों की वजह से, उस इंसानों के अंबोह गुरोह को, अंबोह कसीर को निकाला जाए और उनको जन्नत की तरफ लाया जाए। ये सबसे बड़ा फर्ज मनसबी था। और इतने मुनहमिक थे आप इस काम के अंदर कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ मुकामात पर फरमाया कि अगर ये लोग ईमान नहीं लाते हैं, सीधे रास्ते पर नहीं आते हैं, कि आप अपनी जान इसीलिए कि बुला लेंगे। ये मोमिनीन को हिदायत है। इंसान की जिंदगी बहुत पुरपेज जिंदगी है। कुरान ने फरमाया है फअल्हमहा फुजूरहा व तक्वाहा कद अफलहा मन ज़क्काहा व कद ख़ाबा मन दस्सा। छोटी सी बात के अंदर कितनी बड़ी रहनुमाई हमें मिलती है। इंसान के कल्ब को अल्लाह तबारक व तआला ने हर दो कैफियात के साथ मुजज़्ज़न कर दिया है। और सबसे बड़ा मुरब्बी इंसान का अगर कोई हो सकता है, खुद उसकी अपनी ज़ात हो सकती है। दुनिया के अंदर कोई ऐसी ताकत नहीं है जो इंसान को बज़ोर और जबर किसी रास्ते पर डाल दे, सही रास्ते पर। कोई कानून भी नहीं डाल सकता इंसान को, किसी कानून के अंदर भी ये ताकत हासिल नहीं है कि इंसान को झुका सके। इसीलिए आप दुनिया के अंदर देखते हैं कि मुख्तलिफ कानून बनते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी किसी कानून ने ये बात बबान के दहल नहीं कर सकी कि हमने इंसानों को उस कानून के तहत झुका दिया। कितनी दफ़ा हम देखते हैं कि चोर चोरी के नतीजे में पकड़ा जाता है, जेल में जाता है, फिर बाहर आता है और चोरी करता है। लेकिन कितने इंसानों को हमने देखा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत के नतीजे में बड़ी बड़ी बुराइयों को उन्होंने छोड़ दिया। वो क्या बात थी? वो असल ये बात थी कि जब इंसान के दिल और दिमाग के अंदर जब अकीदा मजबूती के साथ बैठ जाता है, अकीदे आखिरत के साथ साथ अकीदे तौहीद, तो इसकी इंसान की ज़िंदगी सही रास्ते पर चल पड़ती है। अब उसका कल्ब उसके लिए पुलिस स्टेशन बन जाता है। किसी बैरूनी पुलिस स्टेशन की ज़रूरत नहीं है इंसान को, किसी पकड़ की ज़रूरत नहीं है, किसी कानून की ज़रूरत नहीं है, किसी गहरी निगाह और किसी इंटेलिजेंस की ज़रूरत उसके लिए नहीं है। जब इंसान के अंदर ये फ़िक्र शऊर पैदा हो जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बड़े माहिर तालीम भी थे और बहुत बड़े माहिर नफ्सियात भी थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी ज़िंदगी का मुताला करने से बात हमारे सामने आती है कि आप लोगों को सवाल करने के लिए उकसाते थे, कहते थे कि सवाल करो, और उसका जवाब इनायत फरमाते थे। और कभी ऐसा होता था कि आप सवाल फरमाते थे और लोगों को बेचैन और मुस्तरफ फरमाते थे, उनके दिलो दिमाग को, उनके कल्ब को, उनकी निगाह को, उनकी फिक्र को, उनके जज्बात को अपनी तरफ मोड़ते थे ताकि लोग मुतवज्जो हो जाए और गौर से उस बात को सुने। सवाल करने का मौका फराहम फरमाते और खुद कभी सवाल करते, और कभी ऐसे हालात और सिचुएशन पैदा फरमाते कि लोगों की तवज्जो उस तरफ मरकूज हो जाती। यह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नफ्सियाती तरीक़ा था जो आप अपने सहाबा की तरबियत को अपनाया करते थे। इसमें देखेंगे आपने सवाल किया कि कौन है जो मेरी बातों को कबूल करेगा। सब लोग मुतवज्जो हो गए। नौज़बिल्लाह, इसका मतलब ये नहीं है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों में कोई ऐसे भी थे जो आपकी बात को कबूल करने के लिए तैयार नहीं थे। आपके साथियों के अंदर ऐसा इश्क का नमूना था कि आप वजू फरमाते तो आपके वजू से गिरने वाले पानी को लेते और अपने चेहरों पर मल लेते। इसीलिए जो लोग आपके दरबार मोहम्मदी को देखा है, उन्होंने जाकर मुशरिकीन के दरबार में कहा कि हमने ऐसी मोहब्बत किसी दुनिया के बड़े से बड़े बादशाह कैसर और किसरा को भी देखा है, लेकिन इस बेपना मोहब्बत करने वाले बादशाह को नहीं देखा कि जिसके साथ ही उस पर टूट पड़ के ये मोहब्बत करते हों। खुदा की कसम, ये दीन कभी नाकाम नामुराद नहीं होगा कि जिसके कायद को लोग इतना चाहते हों। आपने इरशाद फरमाया मुहर्रिमात से बचो, सबसे बड़े इबादत गुजार बन जाओ। और आप जानते हैं कि सबसे पहला जवाब पूरी मजलिस में
जिस सहाबी ने दिया वो हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे। आप सबकत ले गए और खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला के बारे में गवाही दी है कि हदीसों को चाहने के मामले में सबसे ज्यादा आशिक थे आप। आशिक तो सभी रसूल सभी सहाबी थे, लेकिन सबसे ज्यादा इश्क अहादीस के मामले में और उसके हुसूल के मामले में, उनको सुनने और उस पर अमल करने के मामले में, उसको बयान करने के मामले में हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला के अंदर था। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला ने सवाल फरमाया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत के दिन आपकी शफात का हकदार कौन होगा? तो आपने फौरी जवाब नहीं दिया, आप अप्रिशिएट भी करते थे, लोगों की हिम्मत अफजाई भी करते थे और लोगों को उनके मुकाम और मर्तबे से दीगर लोगों को भी वाकिफ करवाया करते। आपने फरमाया कि अबू हुरैरा, मुझे यकीन था कि इस बारे में सबसे पहला सवाल तुम ही करोगे और उसकी बुनियाद यह है कि बातें जानने और मेरी जबान से कलाम सुनने के बारे में जो तुम्हारा इस्तराब होता है, जो तुम्हारी बेचैनी होती है, वो सबसे ज़्यादा है और इस मसले में मेरा यकीन था कि ये सवाल तुम सबसे पहले करोगे। और उसका आपने जवाब भी दिया कि जो शख्स खुलूस के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ेगा वो मेरी शफात के मुस्तहिक हो जाएगा। खुलूस के साथ एक मरतबा दोहराइए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इंशाल्लाह जन्नत के मुस्तहिक होंगे। तो आपने फरमाया कि मुहर्रमात से बचो, सबसे बड़े इबादत गुजार बच जाओ। आप जरा गौर करके देखिए, इबादत गुजारी का जो सबसे आला तरीन नमूना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं, उसको किन चीज़ों से आपने जोड़ दिया? तुम सबसे ज़्यादा नवाफिल पढ़ो, इबादत गुजार बन जाओगे, ये भी जवाब हो सकता था। तुम सबसे ज़्यादा सदका और खैरात करो, तुम सबसे बड़े इबादत गुजार बन जाओगे। लेकिन ऐसी नुक्ते की बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई है, आपने फरमाया कि मुहर्रमात से बचो, हराम चीज़ों से बचो, सबसे बड़े इबादत गुजार बन जाओ। हराम क्या है? लोगों को ये बात अक्सर और बेशतर मालूम रहती है कि हराम जिना है, शराब हराम है, कत्ल हराम है, बेशक ये सब हराम है, लेकिन कुरान और हदीस के मुताले से जो बात हमारे सामने आती है, हराम मुख्तलिफ शोबों के अंदर है। और कुरान मजीद ने सबसे बड़े हराम का जिक्र बार बार किया है। सूरह आराफ़ के मुताले से ये बात मालूम होती है, सूरह अनाम के, सूरह बकरा के, सूरह बनी इसराइल के मुख्तलिफ मुकामात पे जिन हराम चीज़ों का अल्लाह तबारक व तआला ने जिक्र किया है, पूरे शब्द मत के साथ अकीदे के हराम हराम का जिक्र पहले फरमाया है। कुल तआलु वतलु मा हर्रमा का जिक्र करते अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह तुशरिकु बिही शैया, तुम शिर्क मत करो, सबसे बड़ा हराम। आप किसी भी आयात के अंदर चले जाइए सूरह बनी इसराइल के अंदर, सबसे पहले हराम का जिसका जिक्र किया गया है वो शिर्क का किया गया है। इंसानी जिंदगी में अगर कोई सबसे बड़ी हराम चाहे हो सकती है वो शिर्क हो सकती है। आप देखेंगे कि इंसानी जिंदगी के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुख्तलिफ बातें जो हमको मालूम होती है और कुरान से भी मालूम होती हैं, वो ये है कि इंसान के अकायद के अंदर, उसके अखलाकियात के अंदर, उसकी मईशत के अंदर, उसकी माशरत के अंदर बहुत सारे हराम है जिसको इंसान को जानना ज़रूरी है। जब तक किसी मुसलमान की ज़िंदगी शऊरी नहीं होगी, रस्मी ज़िंदगी की बंधनों से उसे आज़ाद होना होगा, जब तक कोई मुसलमान रस्मी ज़िंदगी से आज़ाद होकर एक शऊरी ज़िंदगी के अंदर दाखिल नहीं होगा, उसका ईमान मजबूत नहीं होगा। ईमान के मजबूत होने के लिए मुसलमान को बाशऊर होना ज़रूरी है, और किसी मुसलमान के बाशऊर होने के लिए लाजिम है कि उसका रिश्ता कुरान और सुन्नत से गहरा होना चाहिए। जितना ज़्यादा गहरा कुरान और सुन्नत से रिश्ता मजबूत होगा किसी मुसलमान का, आप देखेंगे कि उसकी ज़िंदगी बहुत ही बाशऊर ज़िंदगी होगी। मैं ये बात आपके सामने रखना चाहूँगा कि देखिए, अकीदे का बहुत बड़ा ताल्लुक है इंसान की ज़िंदगी के अंदर। जो भी इंसान जो अमल करता है, उसके अमल दरअसल फिक्र के ताबे होता है।